नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करते हैं टोरेक्स कफ सिरप के बारे में, जो कि बहुत ही अच्छा कफ सिरप है। ये कोई भी खांसी हो आपको, जैसे में कि ये सूखी खांसी, काली खांसी, लंबे समय से चल रही खांसी, ये इन सभी खांसियों में बहुत ही अच्छा लाभदायक सिरप है। और बात करते हैं इसके डोजेस के बारे में, तो 7 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं इसको गुनगुने पानी से, ये एडल्ट के लिए। और बात करते हैं इसके MRP के बारे में, तो इसकी MRP है 110 रुपये में 100 ml। और बहुत ही अच्छा ये कफ सिरप है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।